subscribe and press the bell icon for more updates. Absolutely, been waiting for this one for a very, very long time. It's a really great feeling, a feeling of pride to watch a woman portray a character like this. And I think Nimrat has been the best choice for this. She's a stunning woman. She comes from a background where I think she understands the turmoil and the bravery and the strength that you really, really need to, I would say, pull up in life, in real, not just on reel, but in real, to pull off something like this and to serve the nation. And I think with a lot of excitement and a lot of pride, I'm here because I can't wait to watch this series. See, today, any woman who goes and stands up and does something independently, becomes independent, stands on her own feet. Women empowerment is not just a fancy word where we say, jab aapne nara laga diya, to women empowerment ho gayi. For any woman to stand up on her own feet, to be independent, to stand up for her own choices, stand ground for her own opinions, have your own opinions and voice them out. I don't know Nimrat too personally. I don't know her personally, in fact. But of whatever I've heard from her in her interviews or, you know, however she conducts herself, she comes across to be that woman. So women empowerment is really about standing your ground, standing as a woman, standing as an individual and having your own and making your own individual choices. And I think that's what she is about. I could be wrong, but like I said, whatever I've understood of her, it also comes across in the kind of choices she makes in her work. You know, when I saw Lunchbox, I was floored by her performance. It takes a lot of courage for us women also to portray difficult, challenging, sometimes controversial parts on screen. That, I think, is women empowerment. It's not just a word to use where you say ki hamari bhi awaaz hai. Awaaz hai to awaaz dusro logo ko sunane ke liye aapke paas bahut zari aur bahut tarike hain. So for me, that's women empowerment, and every woman today who's doing what she wants to do in life is an empowered woman and helps inspire all the others. I still haven't seen it. No, I'm sorry. I was out of the country and then I was busy working because Haksa is coming out and I'll see you all tomorrow again. Thank you so much. Thank you. देखिए, मुझे शो के बारे में ज़्यादा नहीं मालूम. इतना जानता हूँ कि ऑल्ट का है, बालाजी का है, एकता का है. मैं उनके लिए एक शो कर चुका हूँ, एक सीज़न बेवफासी वफा, जो काफ़ी अच्छा चला था. और ऑल्ट के जितने भी शोज हैं, हटके होते हैं, अलग होते हैं, कटिंग एज पे होते हैं, नई बाउंड्रीज एक्सप्लोर करते हैं. तो मैं देखना चाहता हूँ इस बार इस शो में क्या किया जा रहा है, क्योंकि एकता हमेशा कुछ ना कुछ नया ट्विस्ट लाती है. तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ देखने के लिए कि इस बार नया क्या किया. पता नहीं यार किसका टेस्ट होने वाला है यार. मुझे कुछ आइडिया नहीं है, बिल्कुल ओपन माइंड आया हूँ. मुझे कुछ नहीं मालूम, मैंने ना ट्रेलर देखा ना कुछ, मैं बिज़ी था. मगर आई एम ईगर टू सी कि क्या निकलता है, किसका टेस्ट होता है, टेस्ट में क्या होता है, कौन पास होता है, कौन फेल होता है. सो आई एम वेरी एक्साइटेड है, देखते क्या करते हैं. मोस्ट ऑफली हमारा सीज़न 2 आएगा, तो उसी की वेट कर रहे हैं अभी. आई थिंक जितने सीज़न 1 निकल रहे हैं वो निकल रहे हैं, फिर जब सीज़न 2 की बारी आएगी तो वो आएगा और देखते हैं. टीवी तो चलता रहता है यार. अभी तो फिल्म मेरी रिलीज़ हुई है पिछले हफ्ते ही, माई बर्थडे सॉन्ग, तो उसका रिस्पॉन्स बहुत ही अच्छा था. मगर अब थोड़ा डायरेक्शन और राइटिंग से थोड़ी छुट्टी लेके वापस एक्टिंग, थोड़ी देर एक्टिंग करूँगा, फिर 2-3 साल बाद फिर कोई फिल्म बनाने का प्लानिंग है. यू नो, टेस्ट केस एक वो पहला शो है जिसकी कहानी आप शायद किसी भी हालत में टेलीविजन पे नहीं दिखा सकते थे. टेस्ट केस वो ऐसा शो है जो कि कहानी सुनानी बहुत ज़रूरी है, बिकॉज ऐसी कहानियाँ अगर नहीं देखने को मिलेंगी देन दिस समथिंग दैट यू आर लैकिंग आउट ऑन. एंड आई एम सो ग्लैड दैट इस तरह की स्टोरीज़ वापस आ रही हैं, इस तरह की स्टोरीज़ बताई जा रही हैं. इट्स सो एक्साइटिंग, एक एड्रेनलिन रश आ जाता है जब आप देखते हो उस तरह की कहानी को. इट्स सो एक्साइटिंग टू वॉच. इस कैरेक्टर को देखने के लिए हम आएंगे. वी ऑल वॉन्ट टू सी निमृत यार. जिस तरीके का उन्होंने काम किया है, इतनी तारीफें मैं सुन रहा हूँ. आई एम सो वॉचिंग, सो वेटिंग टू वॉच हर ऑन स्क्रीन एंड लाइटेड अप. एंड प्लस आई हैव हर्ड द इंटायर कास्ट ऑफ टेस्ट केस इज फैंटास्टिक, फैंटाबुलस. सो आई एम वेटिंग टू सी एंड टेक दैट होल एक्सपीरियंस जो इन्होंने इतनी मेहनत से किया है. सुपर्ब जॉब.
एवरीवन हैज सीन पद्मावती, उसका आपने बिजनेस देखा है जो हो रहा है, सुपर्ब जॉब ऑन पद्मावती. सी पद्मावती का ना आई थिंक सारे कैरेक्टर्स बहुत ही माइंड ब्लोइंग है. आई थिंक व्हाट इज अमेजिंग अबाउट रणवीर सिंह इज दैट आप उनसे नफरत करते हो फिल्म देखकर, जबकि आप उनसे प्यार करते हो बाहर. तो आई थिंक दैट्स वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मेंसेज. ही रिमाइंड्स मी ऑफ अमरीश पुरी. जब आप अमरीश पुरी को रिमाइंड कर सकते हो देखकर रणवीर सिंह को, तो यू रियलाइज व्हाट परफॉर्मेंस इज. बट सो है शाहिद. शाहिद इज फैंटास्टिक इन द फिल्म. द वे ही हैज स्टूड अप अगेंस्ट समथिंग सो ड्रास्टिकली डिफरेंट, एंड वो बहुत ही डिफिकल्ट कैरेक्टर रहा है. एंड दीपिका इज पोएट्री इन मोशन. And I have to please also say, Aditi Rao was fantastic in the film. She's there for a limited time, but the way she comes on screen, she lights it up. I think the entire cast and obviously the director, which is Sanjeela Bhansali, he's a magician. अरे यार मूवी मैं बनाऊंगा, दिखूंगा नहीं दिखूंगा उसकी गारंटी नहीं दे रहा हूँ, पर डेफिनेटली मैं, हाँ नहीं नहीं मैं, मुझे लगता है कैमरे के पीछे आप मुझे मेरा बहुत सारा काम देखेंगे. मुझे बहुत एक्साइटेड है उस तरह का काम करने में. तो आई थिंक दैट विल बी सुपर्ब. काफी रूमर्स आ रहे हैं आपके और शिल्पा शिंदे के शादी के बारे में, तो क्या कहना चाहेंगे उसके बारे में? क्या बोला तुमने? काफी रूमर्स आ रहे देखा जाए तो आपके और शिल्पा शिंदे के. सुनाई नहीं दे रहा मुझे. हाँ सुनाई नहीं दे रहा मुझे. I'm very excited. For starters, I think the character that Nimit is playing, I think is absolutely fantastic. Unfortunately, I've not seen the first two, and I think they're showing the third one onwards now. But this is the only chance I had, so I'm just here for Ekta. Absolutely. And I think she's really lucky to be given such roles. One can only hope that we get to portray such characters as well. Well, honestly, I haven't really signed anything new. And I don't want to just say that, you know, there's something in the pipeline or any of that. I've not really liked what's come my way. Let me just put it that way. Hopefully something soon. Of course, I went for the trial and I absolutely loved it. It was, every frame was like a painting. And I, what can one say about the performances? Every one of them was so brilliant, especially Ranveer. I loved all of them. I think all of them were perfect in their characters. But the one character that stood out for me was Ranveer's. I'm very excited to see this because bahut hi alag concept hai. I think it's a tribute and hame hum sabko in fact salam karna chahiye un auraton ko jo hamari suraksha ke liye tainat hain. And jo jazba hum hamesha sochte hain ki sirf mard sipahi mein hota hai, lekin wo aurat mein bhi hota hai, and wo bahut achhi tarah dikhaya gaya hai is web series mein. So I think I'm really excited to watch this. And Nimrit Kaur is a fantastic actor, as you know. टीजर मैंने देखा है, बट टीजर मैंने थोड़ा सा ही देखा था. आई वुडंट बी एबल टू सी द होल टीजर, बट इसलिए तो ज़्यादा एक्साइटेड हूँ टू सी द एंटायर एपिसोड. आई थिंक निमरत कौर इज अ फैंटास्टिक एक्ट्रेस, एंड जो जितने भी उन्होंने रोल किए हैं, जो शी डन वेरी लॉट ऑफ बोल्ड कैरेक्टर्स, मतलब जो नॉर्मल कमर्शियल से हटके हैं. सो एंड एकता कपूर अगेन अनदर एग्जाम्पल ऑफ वुमेन एम्पावरमेंट. सो आई थिंक टू ऑफ देम कमिंग टुगेदर इज गोइंग टू बी अ माइंड ब्लोइंग कॉम्बिनेशन. यार व्हाई नॉट, डेफिनेटली आई थिंक इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेटफॉर्म टू डू वेब सीरीज, एंड अगर मौका मिले तो व्हाई नॉट. नहीं अब तक देख नहीं पाया, बिकॉज़ आई बीन शूटिंग, सो आई हैव नॉट फाउंड द टाइम टू सी इट. आई एम रियली एक्साइटेड टू सी इट, यस, बिकॉज़ आई हैव हर्ड दैट रणवीर कपूर, रणवीर सिंह इज ब्रिलियंट इन द फिल्म. सो आई थिंक यार पर कूल लुक नहीं यार, मेरे को पता नहीं था तुम लोग हो गए यहां पे. मैं कहानी लिख रहा हूं, मैं कहानी लिखने वाला हूं ऐसी, उस पे हम लोग एक सीरीज बनाएंगे. आप लोग सब आना देखने के लिए. वो कहानी होगी आप लोगों के बारे में, कैसे आप लोग हर जगह जाते हो और वहाँ क्या क्या लोग मिलते हैं, और वही लोग अलग अलग जगह में मिलते हैं, सेम बातें होती हैं, और ऐसा रिलेशनशिप के बारे में मैं एक सीरीज़ बनाने वाला हूँ. वो यहीं पे उस पर करूँगा ऑल्ट में. इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग. यू कैन हैव वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरीज ऑन अ वेब सीरीज, एंड दिस वन आई हैड रेड अबाउट इट इन द पेपर सम डेज बैक, एंड वेरी एक्साइटेड टू वॉच इट. एंड एक नई दुनिया है जो हमारे सामने खुल रही है, और हम बहुत एक्साइटेड हैं एज डायरेक्टर्स, बिकॉज इसमें दूसरी तरह की कहानियाँ जो ड्यूरेशन की वजह से हम फिल्म में नहीं कर सकते थे, वो इसमें कर सकते हैं. जब मैं स्क्रीनिंग पे जाता हूँ, मैं क्या करता हूँ कि स्क्रीनिंग पे मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, तो या तो मैं कुछ ऐसी बात कह देता हूँ. अगर मेरा कोई अच्छा दोस्त है तो मैं एकदम बिल्कुल सच बोल देता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है धंधे में झूठ नहीं बोलना चाहिए. बहुत सारे लोग हैं एक्चुअली जो डायरेक्टर्स हैं, वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं, वो लोग हमेशा सही वर्डिक्ट देते हैं. फिर जो मेरे क्लोज फ्रेंड्स हैं, वो सब सही वर्डिक्ट ही देते हैं मुझे. नो, देर इज़ नो सीक्वल दैट आई एम मेकिंग राइट नाउ. इट्स डेफिनेटली नॉट अ सीक्वल ऑफ जब वी मेट दैट आई एम मेकिंग. ये अच्छा सवाल किया आपने, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट अभी अभी आया आप लोगों से बात करते हुए कि मैं ये सीरीज़ बनाऊंगा.
तो मेल रिपोर्टर कौन हो सकता है, फीमेल कौन, पता नहीं, मैं देखूंगा यार, कास्टिंग करनी पड़ेगी, मगर बनाऊंगा, आइडिया अच्छा है. नो, वेरी गुड, लाइक इट्स अ ट्रू ब्लू संजय बंसाली फिल्म, लार्जर देन लाइफ, वेरी वेरी एस्थेटिक एंड एक्टर्स हैव डन वेरी वेल, एंगेजिंग स्टोरी लाइन. यार मुझे पता नहीं उसने क्या लेटर लिखा है एक्चुअली. अब मैं बता देता हूं, उनमें लिखा है कि जहां वुमेन आगे बढ़ रही थी वापस 20 साल पीछे लेके गए एज अ सती ले ले या जौहर के बारे में. हाँ. उसके बारे में क्या कहना चाहिए? हो सकता है मैं मतलब कि आई अंडरस्टैंड द पॉइंट बट आई वुडंट लाइक टू कमेंट ऑन दैट, इट्स समबडीज पर्सनल व्यू. थैंक यू थैंक यू थैंक यू सर.